shit, man. Oh my god. Hey everyone, एक और न्यू ब्लॉग के साथ रेडी। और आज हम बिलोर आने का थोड़ा काम करवा रहे हैं अपने सूरज भाई से। से हाय हेलो तो कर दे। दुनिया में दिखावांगे लाइट के जैसे दिखे लगा रहा हूँ। गंदगी देखो कितनी हो रखी है। अब सारी साफ हो गई अंदर की। अब लगे आज सर्विस भी करवा रहे हैं। मोबिल इसमें बहुत कम है, कड़ा भी हो रखा है बिलौरानी। तो अभी हम पीछे गाड़ी आ रही है। हाँ, अभी हम जा रहे हैं कहीं घूमने और ब्लॉग को यहीं एंड करेंगे यार। अब मेरे शाम को होते ही मेरा थोड़ा मूड चेंज हो जाता है, ठीक है। ये गाड़ी वाला स्टे ट्यून।